साउंड इफेक्ट वो भी विदाउट कॉपीराइट। तो सच में मैं आपको बताऊंगा कि कहां से डाउनलोड करने पर आपको कोई भी कॉपीराइट इशू नहीं होगा। लेकिन उससे पहले आप 15 साउंड इफेक्ट का डेमो आपको दिखा देता हूं, जिसे आप अपने वीडियो में लगा के लाखों व्यू ला सकते हो। तो लेट्स स्टार्ट। Oh, no, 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 no.